हाय एवरीवन, आज मैं आपको उस कफ सिरप के बारे में बताऊंगी जिसका इस्तेमाल लोग खांसी के लिए कम लेकिन नशे के लिए ज़्यादा करते हैं। कफ सिरप का नाम है एलकप-सी कफ सिरप। एलकप-सी कफ सिरप जिसमें कि क्लोफेनिरामाइन मैलिएट और कोडेन फास्फेट नामक केमिकल है। अब मैं आपको बताऊंगी कि एलकप-सी कफ सिरप का मैन्युफैक्चरिंग कंपनी कौन सा है। एल्केम नामक फार्मा कंपनी ने एलकप-सी कफ सिरप को मैन्युफैक्चर किया है। अब मैं आपको बताऊंगी कि एलकप-सी कफ सिरप का यूज़ कहाँ कहाँ पे होता है। एलकप-सी कफ सिरप का यूज़ होता है नंबर 1 ड्राई कफ सूखी खांसी में। इसके अलावा छोटे बच्चों में होने वाली डायरिया में, कॉमन कोल्ड यानी कि स्नीजिंग छींके आना, रनी नोज, नाक का बहना, वाटरी आइज आँखों से पानी आना, अस्थमा, हे फीवर, तो इन कंडीशन में आप एलकप-सी कफ सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब मैं आपको बताऊंगी कि एलकप-सी कफ सिरप का मोड ऑफ एक्शन क्या है, यानी कि एलकप-सी कफ सिरप काम कैसे करता है। जैसा कि हम जानते हैं कि एलकप-सी कफ सिरप में 2 केमिकल हैं, एक है आपका कोडेन फास्फेट और दूसरा है आपका क्लोफेनिरामाइन मैलिएट। तो जो कोडेन फास्फेट है वो आप क्या करता है ना कि सबसे पहले समझ लीजिए कि कोडेन फास्फेट आपके पेन को कैसे ठीक करता है, इसके अलावा आपके कफ यानी कि आपकी खांसी को कैसे ठीक करता है। आपको पता है आपके ब्रेन में ना पेन रिसेप्टर्स होते हैं जो कि आपको पेन यानी कि दर्द का एहसास कराते हैं। तो जो ये कोडेन है वो क्या करता है कि पेन रिसेप्टर्स के एक्शन को ब्लॉक कर देता है यानी कि रोक देता है। इस प्रकार आपको पेन यानी कि दर्द का एहसास होना कम हो जाता है। इसके अलावा आपको पता है आपके ब्रेन में ना कफ सेंटर होता है जो कि खांसी को रेगुलेट करता है। तो जो कोडेन है ना वो क्या करता है कि कफ सेंटर की एक्टिविटी को रिड्यूस कर देता है। इस प्रकार आपको खांसी में आराम मिल जाता है। अब मैं आपको बताऊंगी कि क्लोफेनिरामाइन मैलिएट क्या काम करता है। क्लोफेनिरामाइन मैलिएट एक एंटी एलर्जिक है, यानी कि ये क्या करता है ना कि एंटीहिस्टामिन के एक्शन को ब्लॉक कर देता है। आपको पता है आपके बॉडी में ना एक केमिकल होता है जिसका नाम है हिस्टामाइन। हिस्टामाइन जो है वो एलर्जी के सिम्टम्स जैसे कि बहती नाक, बंद नाक, आँखों से पानी आना, छींके आना, खुजली होना जैसे सिम्टम्स के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। तो ये आपका क्लोफेनिरामाइन मैलिएट क्या है, एंटीहिस्टामाइन है। तो ये हिस्टामाइन के एक्शन को ब्लॉक कर देता है। अब मैं आपको बताऊंगी एलकप-सी कफ सिरप को लेने के साइड इफ़ेक्ट क्या क्या है। अगर आप इस कफ सिरप को डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन के अकॉर्डिंग लेते हैं तो आपको हल्का नशा होगा, थोड़ी नींद ज़्यादा आएगी, चक्कर आएगा। तो इस कफ सिरप को कभी भी खुद से लेने की गलती ना करें, डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन के बाद ही लें। वीडियो अगर पसंद आई है तो उसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। और हाँ, अगर आप ये वीडियो मेरे फेसबुक पेज पे देख रहे हैं तो प्लीज़ मेरे फेसबुक पेज को फॉलो कर लीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा। थैंक यू।